Welcome to English class. Good morning. How are you? I am fine. Thank you. Today we learn the vowel sound of U. In previous class we learned the vowel sound of U. O. The fourth vowel O. Today we learn the vowel sound of U. Let us see what we write on the blackboard. Now, Om Shri come and read the word. C-U-T, cut. Read in loud voice. C-U-T, cut. M-U-G, mug. J-U-G, jug. B-U-G, bug. T-U-G, tub. କହିଲେ ମାନେ ମୋର ସବୁ C-U-T, cut ମାନେ କାଟିବା. ହଁ M-U-G, mug ମାନେ ମଗ. J-U-G, jug ମାନେ jug. B-U-G, bug ମାନେ ଝାଡା ପୋକ. T-U-G, tub ମାନେ ହଠାତ୍ କରି ଟାଣି ନେବା. କହିଲୁ ଏଠି ୟୁ ଅଛି ଏଠି ସିୟୁଟି କ ଅ କାଇଁ କହୁଛୁ କାରଣ ଏଠି short sound ଅଛି, single vowel ଅଛି. ସିଙ୍ଗଲ ଭାୱେଲ ଅଛି ସିଙ୍ଗଲ ଭାୱେଲ ରହିଲେ ସର୍ଟ ଭାୱେଲ ସର୍ଟ ଭାୱେଲ କହିବା ସେ ସର୍ଟ ର ସାଉଣ୍ଡ ଦବ ତାକୁ କି ୱାର୍ଡସ୍ କୁହନ୍ତି CBC word. ତାକୁ କୁହନ୍ତି ସି ଭି ସି ସି ହେଲା କନସୋନାଣ୍ଟ ଭି ହେଲା ଭାୱେଲ ସି ହେଲା କନସୋନାଣ୍ଟ ଏଗୁଡିକୁ ସିବିସି ୱାର୍ଡ କହିବା ଆମେ ହେଲା ଗो थैंक यू C-U-T-E, cute. speak in loud voice C-U-T-E Cute. cute M-U-T, mute. S-A-L-U-T. Salute. H-U-D. huge Huge. S-U-U-S-E. huge यार माने कहलु C-U-T, cute. Cute कौन? ମାନେ ସୁନ୍ଦର. सुंदर बड़ पाटे को Cute ମାନେ ସୁନ୍ଦର. हाँ M-U-T, mute. Mute ମାନେ म्यूट माने मोबाइल रे जो साउंड म्यूट कर दियंती स्टॉप कर देनु हां म्यूट कर दियंती तापरे S-A-L-U-T. Salute कौन? Salute. सैल्यूट मारे गलता तापरे ह्यूज Huge. Huge ମାନେ ह्यूज माने विशाल विशाल एट देखो हां गो टू योर सीट देखो एट लिखा है जी आमे कहते ह्यूज कहउछंती बेले बेले जी एठी जी अछि कहले कोन जग कहले एठी जी एठी ग होला एठी जी होला एठी कहि दउछि जी रो तीटा साउंड अछि गोटे सॉफ्ट साउंड आ गोटे हार्ड साउंड आमे नेक्स्ट क्लास रे सब पढिला हैला एई जो वर्ड्स रहिला ये वर्ड्स कोन सी भी सी प्लस ई देखो भी सी ई कॉन्सोनेंट भावेल कॉन्सोनेंट भावेल भावेल एटी सी पर भावेल न लिखि ई लिखि एई जो एटी लॉन्ग की साउंड होचेता लॉन्ग साउंड ए जो लॉन्ग साउंड होची लॉन्ग साउंड आछि कोन उ आमे या पूर्व पछले कोन तो डबल भाव रहइबो फर्स्ट भाव साउंड आसीबो सेकंड भावटी साइलेंट रहइबो तो सी यू टी क्यूट कहतंती क्यूट टे कहबा नै कहबा क्यूट एम यू टी म्यूट सैल्यूट ह्यूज यूज बोले एटी कोन होची ईटा साइलेंट रहइबो बा कटि जीवो ई साउंड कटि जीवो एबे देखिबा एटी गोटे शब्द लिखा आइची जोटी आमे देखिबा राइट हैंड साइड लिखा आइची कोन लिखा आइची आमे पढिले सी यू टी क्यूट किंतु आमे जे यू एन कोन कहते जून कहते जनरली आमे ओडिया मीडियम छुआ माने कोन कहते जून हमर एटा स्वाभाविक लैंग्वेज रे फोनेटिक्स हम कहि आछंती किंतु आमे प्रॉपर फोनेटिक्स से आमे ओडिया मीडियम रो पिला माने यूज करि पाउनांती कारण आम मान सेतिटा शिक्षा दिया जाय नै एटा ले सी यू टी क्यूट हबो एम यू टी म्यूट हबो एच यू टी ह्यूज हबो जे यू एन कोन हबो जून जून कहबा नै जून एबे आमे जानले एबे नेक्स्ट टाइम एते बेले एई प्रकार शब्द आसीबो ई की ओमिट करबा एटा को दीर्घ करी के हमें हला एबे राइट हैंड साइड आउ किछु वर्ड लिखाई देखो से यू अछि देखिबा हम सी यू आर ई कोन क्यूर ना सेटा पढा होउची कोन क्योर तार व्यतिक्रम नियम कोन क्योर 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 यो हो जाउची से साउंडटा এই নিয়মରୁ ଇଏ ଆସି ବ୍ୟତିକ୍ରମ
आमे एबे लॉन्ग साउंड शॉर्ट साउंड बेले एठी लॉन्ग साउंड आसुची किंतु साउंड होछ कोन योर क्योर एस यू आर श्योर हम कोना सुर कोना श्योर कोना सुर कोना श्योर पी यू आर प्योर जोरा खांती आबले खाइते इम्प्योर एटा जोटा शुद्ध विशुद्ध यही पट के जो शब्द लिखाई देखो यही गोट लिखाई छी बीयूएलएल बुल आमे कहंती बीयूएलएल बुल कहंती एक्यूएलएल फूल कहंती पीयूएलएल फूल कहंती एकोटी फूट कहंती एलो के लू कहंती हमर जते बेले एटा व्यतिक्रम नियम अछि कोन जदी एठी यू रहिला आमे एठी सिंगल यू रे रहउची कोन सीउटी कट रहउची अ कहउचंती किंतु एठी कहउचंती कोन बुल कहउचंती जदि बुल कहउचंती तने एई भितर किछि व्यतिक्रम अछि एवं यार प्रोनाउंसिएशन को आमे सेते बेले एई जिनिस के देखिबा धन्यवाद तमे परवर्ती क्लास को तमे ये शॉर्ट साउंड और लॉन्ग साउंड व्यवहार करी प्रत्येक 10 शब्द लिखि आनिबो हला थैंक्स।